ये साल अब ख़त्म हो रहा है, दिसंबर में जा ही रहा है, भाग ही रहा है। आपने अपने इस साल से क्या सीखा? कौन सी ऐसी आदत थी जो आपको नहीं पसंद थी, आपने उस पर काम किया? अपकमिंग ईयर से आप क्या चाहते हैं? इस आने वाले साल से आप क्या चाहते हैं? पैसा, रिलेशनशिप, लव, जॉय, फैमिली, जो कुछ भी आप चाहते हैं उसको एक पेपर पे लिख लो, अपनी एक विश कहकर कि ये आपकी एक विश है जो आप 2026 में पूरी करना चाहते हैं। जो आज लिखेंगे आप और 26 में जो है वो आप अचीव कर चुके होंगे।